दोस्तों, क्या आप जानते हैं क्लाउड बर्स्ट क्या होता है? क्लाउड बर्स्ट एक कुदरती मौसमी वाक़या है जिसमें किसी मख़सूस इलाके में बहुत ही कम वक़्त में इंतहाई ज़्यादा बारिश हो जाती है। ये बारिश इतनी तेज़ और शदीद होती है कि ज़मीन उसे फ़ौरन जज़ब नहीं कर पाती, जिसके नतीजे में अचानक सैलाब आ सकता है। ये अमूमन पहाड़ी इलाकों या ऊंचाई वाले मुकामात पर होता है, जहाँ गर्म हवा और नमी भरे बादल तेज़ी से बुलंद होते हैं और ठंडे होकर एक जगह जमा हो जाते हैं। जब ये बादल अचानक फटते हैं तो चंद मिनटों में कई घंटों या दिनों जितनी बारिश हो जाती है। इसकी वजूहात है बादल में नमी का बहुत ज़्यादा जमा हो जाना, हवा का तेज़ी से बुलंद होना और ठंडे होकर पानी में तब्दील होना। मौसमी दबाव की अचानक तब्दीली, पहाड़ी खित्तों में मानसून या नम हवा का फंस जाना। ये वाक़या अक्सर खतरनाक होता है क्योंकि अचानक आने वाले पानी से लैंडस्लाइडिंग, सैलाब और जानी नुकसान हो सकता है।